Good morning, dear students. Today we will continue the chapter number 6, that is physical and chemical changes. Till now we have studied about physical changes, we have seen some example also, and we have discussed its characteristics also. Okay, we have also discussed the chemical changes to dissolve this white powder in that water. Okay, now we will test that whether the solution prepared by the dissolving this white powder in the water is acidic or basic. So we will take the help of red and blue litmus paper. Okay, when we pour some drop of this solution on the blue litmus paper, it will never change its color. That means the solution is not acidic. Okay, while when we pour some drop of the solution on red litmus paper, what will happen? Red litmus paper turn blue. Okay, that means the solution is basic in the nature. Okay, now can we convert this white powder into the magnesium ribbon again? No, we can't. That means this change is permanent and chemical change. Okay, now what happened in this process? Let's see in the equation. Magnesium is reacted with oxygen present in the air and it makes magnesium oxide. This white powder is of magnesium oxide. So in the equation, twice Mg, Mg means magnesium, that means the magnesium ribbon, okay, is reacted with O2. O2 is the formula of oxygen. Oxygen is present in the air, gives us 2MgO. 2MgO means two molecules of magnesium oxide. Okay, this magnesium oxide is in the form of white powder. Okay, now when we dissolve it in the water, what happened? This MgO, magnesium oxide, will react with H2O, that means water, and gives us MgOH whole twice. Okay, there OH means this is basic in the nature because it is hydroxide. Okay, this is magnesium hydroxide and the OH ion is present in the base only. Okay, that means the solution which is prepared by dissolving MgO in the H2O, magnesium oxide in the water, will be basic in the nature. Is it clear? तो हमने इसमें क्या किया, सबसे पहले एक मैग्नीशियम रिबन लिया, उसकी सरफेस को क्लीन किया सैंड पेपर से रब करके, ठीक है, फिर इसको पेयर ऑफ टंग से एक एंड इसका पकड़ा और दूसरे एंड को ब्यूनसन बर्नर के थ्रू हीट किया. जब इसने जब ये बर्न होने लगा तो हमने देखा डेजलिंग वाइट लाइट प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है, और इससे जो ऑक्साइड, जो वाइट पाउडर गिर रहा है, उसको हमने वॉच ग्लास के अंदर कलेक्ट किया, ठीक है. इस कलेक्टेड पाउडर को 20 ml डिस्टिल्ड वाटर, जो कि क्या होता है, न्यूट्रल होता है नेचर में, ना तो वो एसिडिक होता है ना ही वो बेसिक होता है, तो उसके अंदर हमने इसको डिसॉल्व किया, ठीक है. डिसॉल्व करने के बाद उस सॉल्यूशन को टेस्ट किया कि वो बेसिक है या एसिडिक है, तो उसके लिए हमने रेड एंड ब्लू लिटमस पेपर का यूज किया. ब्लू लिटमस पेपर पे जब आप उसके कुछ ड्रॉप्स डालोगे तो क्या होगा, वो अपना कलर चेंज नहीं करेगा. दैट मीन्स ये जो सॉल्यूशन प्रिपेयर हुआ है ये एसिडिक नहीं है. जब आप इसकी कुछ ड्रॉप्स को रेड लिटमस पेपर पे पोर करोगे, डालोगे, तो क्या होगा, वो अपना कलर चेंज कर देगा और किस में चेंज हो जाएगा, ब्लू लिटमस पेपर में. दैट मींस जो सॉल्यूशन है वो बेसिक है नेचर में, ठीक है. और इन दोनों चीज़ों को हम इन दो इक्वेशंस के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हैं. तो यू हैव टू मेमोराइज दीज टू इक्वेशंस. ओके, सो नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ केमिकल चेंजेस. With the formation of new substance in a chemical change, in a chemical reaction, they can possess these characteristics, but this is not compulsory. Okay, they may have these characteristics, they may not have these characteristics. Okay, they can have only one characteristic among these, or they may have more than one characteristic. Okay, so let's discuss one by one. The first one is change in physical state. Basically, change in physical state is the property of physical change, but with the formation of a new substance,
Change in physical state can be seen in a chemical change. For example, formation of water molecule. Water is formed by the reaction of H2 and O2. Twice of H2. H2, that means hydrogen gas. It is present in the gaseous state. Okay. And O2, oxygen, is also present in the gaseous state. Okay. Now, by the reaction of these two, we get twice of H2O, that is water, and this is in the liquid form. Okay. So the physical state is changing gaseous to liquid. Okay. Now the second one is evolution of gases. Evolution of gases means in a chemical change, with the products of the chemical change, a gas can be released. For example, CaCO3 is reacted with the hydrochloric acid. CaCO3 means calcium carbonate. Twice of HCl, that means two molecules of HCl. HCl means hydrochloric acid. When these two react, they gives us three products. The main products are calcium chloride and water. Okay, and one more gas is produced, that is CO2, carbon dioxide, and it is released. Okay, so क्या हुआ, CaCO3 कैल्शियम कार्बोनेट की जब हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्शन कराई, तो हमें जो मेन प्रोडक्ट था वो क्या मिला हमें, कैल्शियम क्लोराइड CaCl2, ठीक है। इसके साथ ही H2O वाटर जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है, एंड CO2 भी रिलीज हुई। ये क्या है, एक गैस है जो कि गैस मतलब बबल्स की फॉर्म में एनवायरमेंट में चली जाती है। वी कैन कलेक्ट इट ऑल्सो। Now the third characteristic is change in color and smell. We know that this color and smell is also a physical property, but they can occur in chemical change too, because here a new substance is also formed. Okay, let's take one example, CuCO3. CuCO3 means, Cu means copper, CO3 means carbonate. CuCO3, copper carbonate, this is basically of green color. When we heat it strongly, then it leaves a black residue of CuO and releases CO2, that is carbon dioxide. Okay, जब हम इसको heat provide करते हैं, तब एक black residue हमें मिलता है, और वो क्या होता है, CuO, यानी कि copper oxide का, ठीक है। और साथ ही में एक gas release होती है, that is CO2, कार्बन डाइऑक्साइड। ये जो सिंबल है, ये गैस के इवोल्यूशन का है कि वो रिलीज हो रही है, ठीक है। नाउ द फोर्थ वन इज फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। व्हाट इज प्रेसिपिटेट, दैट इज एन इनसोल्यूबल सॉलिड सब्सटेंस फॉर्म्ड व्हेन टू केमिकल्स विच आर इन सॉल्यूशन फॉर्म रिएक्ट। क्या मीनिंग हुआ इसका, जब दो सॉल्यूशन यानी दो लिक्विड फॉर्म में दो रिएक्टेंट्स आपस में रिएक्ट करेंगे, और उससे एक सॉलिड सब्सटेंस ऐसा बनेगा जो उन दोनों ही रिएक्टेंट्स में सॉल्यूबल नहीं हो, उसको हम क्या कहेंगे, प्रेसिपिटेट कहेंगे, ठीक है। प्रेसिपिटेट कौन सी फॉर्म में होता है, सॉलिड फॉर्म में, ठीक है। और जो रिएक्टेंट्स होते हैं वो कौन सी फॉर्म में होने चाहिए, सॉल्यूशन फॉर्म, दैट मींस लिक्विड फॉर्म में होने चाहिए, ठीक है। तो दो लिक्विड फॉर्म के रिएक्टेंट्स को मिलाओगे, और तब उनके रिएक्ट करने से जो प्रोडक्ट बन रहा है वो सॉलिड स्टेट में इस तरीके का बने जो उन दोनों में सॉल्यूबल नहीं है, तो उसको हम क्या कहते हैं, प्रेसिपिटेट कहते हैं, ठीक है। द एक्वस सॉल्यूशन ऑफ आयरन क्लोराइड, दैट मींस FeCl3, इज रिएक्टेड विद thrice of NH4OH, that is ammonium hydroxide, then we will get FeOH whole thrice iron hydroxide and NH4Cl, that means ammonium chloride as a product, ठीक है। तब हमें जब हम इन दोनों के रिएक्शन कराते हैं आयरन क्लोराइड की और अमोनियम हाइड्रोक्साइड की, तब हमें आयरन हाइड्रोक्साइड जो कि ब्राउन कलर का होता है, ये एज अ प्रेसिपिटेट मिलता है, ठीक है। तो ये इनसोल्यूबल सॉलिड है जो कि इन दोनों में ही सोल्यूबल नहीं है और ब्राउन कलर का है, तो ये जो है प्रेसिपिटेट, ये कंटेनर के बॉटम में जाके जम जाता है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं कि प्रेसिपिटेट जो है वो बॉटम में कलेक्ट हो गया, ठीक है।
FeOH होल थ्राइस का ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट उस कंटेनर के बॉटम में जाके कलेक्ट हो गया, ठीक है। और इसके साथ क्या बन रहा है हमारा, अमोनियम क्लोराइड, ये तो आपके सॉल्यूशन फॉर्म में हो गए, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक इज चेंज इन एनर्जी, ओके। बेसिकली हियर एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट, वी आर टॉकिंग अबाउट हीट, ओके। हीट कैन बी ऑब्जर्व्ड और रिलीज्ड इन अ केमिकल चेंज, इन अ केमिकल रिएक्शन। सो द रिएक्शंस इन विच एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट इज रिलीज्ड आर कॉल्ड एक्सोथर्मिक रिएक्शंस, ओके। एक्सोथर्मिक रिएक्शंस तो क्या होंगे, जिसमें हीट जो है वो प्रोड्यूस हो रही है, रिलीज हो रही है। रिएक्शन के बाद जो भी आपका प्रोडक्ट बन रहा है उसका टेम्परेचर हाई है, हाई होने का मतलब उस रिएक्शन के बाद हीट एज अ प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रही है, ठीक है। तो उनको तो हम क्या बोल रहे हैं, एक्सोथर्मिक रिएक्शंस, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल CaO, दिस इज कैल्शियम ऑक्साइड, ओके। H2O, दिस इज वाटर। जब इन दोनों की रिएक्शन होती है तो क्या बनता है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ओके। CaOH होल ट्वाइस, और इसके साथ ही हीट प्रोड्यूस होती है, ठीक है। आप कभी देखना CaO क्या होता है, कैल्शियम चूना होता है, ठीक है। तो अगर आप चूने के ऊपर कभी पानी डालोगे तो आप देखोगे कि हीट प्रोड्यूस होती है, थोड़ी सी आपको भाप उड़ती हुई भी नजर आएगी, ठीक है। नाउ द नेक्स्ट वन इज द रिएक्शंस इन विच एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ हीट इज एब्जॉर्ब्ड आर कॉल्ड एंडोथर्मिक रिएक्शन। अब वो रिएक्शन जिनमें हमें हीट देनी पड़ती है, जिन रिएक्शंस के होने के लिए हमें हीट देनी पड़ती है, लेकिन जो सॉल्यूशन है उसका टेम्परेचर उतना हाई नहीं होता, जो प्रोडक्ट है उसका टेम्परेचर इतना हाई नहीं होता, उसको हम क्या कहते हैं, एंडोथर्मिक रिएक्शंस कहते हैं। इसमें ध्यान रखना हीट क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल N2+O2, N2 इज नाइट्रोजन, O2 इज ऑक्सीजन। जब नाइट्रोजन और ऑक्सीजन इन दोनों की हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन कराई जाती है, यानी हीट हम दे रहे हैं, तब नाइट्रिक ऑक्साइड ट्वाइस ऑफ NO प्रोड्यूस होता है, ठीक है। ये भी गैशियस फॉर्म में है, इसलिए हमने इसको इस तरीके से एरो लगा करके रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। अगर हम हीट दे रहे हैं तब तो हम हीट कहाँ लिख देते हैं, इधर एरो के ऊपर, ठीक है, या फिर आप उसको यहाँ पर भी लिख सकते हो, ठीक है, मोर अप्रोप्रिएट ये है। और अगर हीट एज अ प्रोडक्ट हमें मिल रही है तब हम हीट को कहाँ लिखते हैं, यहाँ पे, यानी कि ये कौन सी, अगर हीट आपको प्रोडक्ट वाली साइड पे मिलेगा तो वो तो कौन सी हो जाएगी, एक्सोथर्मिक रिएक्शन। अगर आपको हीट या तो रिएक्टेंट वाली साइड या फिर एरो के ऊपर दिख रहा है, दैट मीन्स वो कौन सी हो जाएगी, एंडोथर्मिक रिएक्शंस, ओके। नाउ इन सम केमिकल रिएक्शंस साउंड और लाइट कैन बी प्रोड्यूस, कुछ केमिकल रिएक्शंस ऐसी भी होती हैं जिसमें कि साउंड प्रोड्यूस हो या फिर लाइट प्रोड्यूस हो, जैसे कि हमने प्रीवियस एक्टिविटी में देखा था जब मैग्नीशियम रिबन है, जब उसको हम जला रहे थे, बर्न कर रहे थे, तो वो डेजलिंग वाइट लाइट के साथ बर्न हो रहा था, ठीक है। तो हम कई बार जो रिएक्टेंट्स हैं उनके बारे में पता लगाते हैं इसी के थ्रू कि कौन सी लाइट से वो बर्न हुआ, किस तरीके का जो उसका गैस है, उसका कलर, जो उसने रिलीज़ किए गैस उसका क्या कलर था, प्रेसिपिटेट कौन सा प्रोड्यूस हुआ, कौन से कलर का हुआ, स्मेल कैसी आ रही थी, है ना। तो इन सब से हम रिएक्टेंट्स का पता भी लगाते हैं, ठीक है। व्हेन द फॉर एग्जांपल व्हेन द एक्वस सॉल्यूशन ऑफ आयरन क्लोराइड, दैट मींस FeCl3 इज रिएक्टेड विद थ्राइस ऑफ NH4OH, दैट इज अमोनियम हाइड्रोक्साइड, देन वी विल गेट FeOH होल थ्राइस आयरन हाइड्रोक्साइड एंड NH4Cl, दैट मीन्स अमोनियम क्लोराइड एज अ प्रोडक्ट, ठीक है। तब हमें जब हम इन दोनों के रिएक्शन कराते हैं, आयरन क्लोराइड की और अमोनियम हाइड्रोक्साइड की, तब हमें आयरन हाइड्रोक्साइड जो कि ब्राउन कलर का होता है, ये एज अ प्रेसिपिटेट मिलता है, ठीक है। तो ये इनसोल्यूबल सॉलिड है जो कि इन दोनों में ही सोल्यूबल नहीं है और ब्राउन कलर का है, तो ये जो है प्रेसिपिटेट ये कंटेनर के बॉटम में जाके जम जाता है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं कि प्रेसिपिटेट जो है वो बॉटम में कलेक्ट हो गया, ठीक है।
FeOH होल थ्राइस का ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट उस कंटेनर के बॉटम में जाके कलेक्ट हो गया, ठीक है। और इसके साथ क्या बन रहा है हमारा, अमोनियम क्लोराइड, ये तो आपके सॉल्यूशन फॉर्म में हो गए, ठीक है।